हेलो दोस्तों, मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने YouTube चैनल कायाकृति में। दोस्तों, ठंड का मौसम आ गया है और ठंड के मौसम में सर्दी खांसी जुकाम होना एक आम सी समस्या होता है। बच्चे हो या एडल्ट, हर कोई इस समस्या से परेशान रहते हैं। दोस्तों, जिनकी इम्यूनिटी पावर कमज़ोर होता है उन्हें तो इस समस्या का सामना पूरी ठंड करना पड़ता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक घरेलू काढ़ा शेयर कर रही हूँ। इसको बना के पीजिए। इसको बना के पीने से आपको सर्दी खांसी जुकाम से राहत मिलेगा। साथ ही जो आपको बलगम या कफ जमा हो गया होगा उसको भी निकालने में आपकी सहायता करेगा। तो देखते हैं इस काढ़ा को बनाना कैसे है। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे में जो सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा दीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिएगा ताकि मैं और भी अच्छा वीडियो बना सकूं आपके लिए। तो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात आपको बता देती हूँ कि जब भी आपको सर्दी खांसी की समस्या हो तो आप कभी भी ठंडा पानी ना पिए, हमेशा गर्म पानी ही पिए। इसके साथ ही जो ठंडे खाद्य पदार्थ हैं आप उनसे भी परहेज करिए, उन्हें आपको नहीं खाना है। तो दोस्तों, देखते हैं इस काढ़े को बनाना कैसे है। तो काढ़ा बनाने के लिए मैंने एक बर्तन में 2 गिलास पानी लूँगी मैं। इसके बाद मैं इसमें हाफ चम्मच अजवाइन डालूंगी। दोस्तों, अजवाइन एंटीबायोटिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है जो सर्दी खांसी और सीने में जकड़न से छुटकारा दिलाती है और गले में जमा कफ को बाहर निकालती है। तो मैं हाफ चम्मच अजवाइन डालूंगी। इसके बाद मैं 3 लौंग डालूंगी। दोस्तों, लौंग भी एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है जो कि आपको खांसी और खांसी से होने वाले दर्द से राहत पहुंचाती है और इसके साथ ये गले में जमा बलगम को भी बाहर निकालती है। इसके बाद मैं इसमें 7 से 8 काली मिर्च डालूंगी। दोस्तों, काली मिर्च भी आपको सर्दी खांसी जुकाम गले के दर्द इन सभी चीज़ों से छुटकारा दिलाएगी क्योंकि काली मिर्च एंटीबैक्टीरियल होता है और इसमें काफ़ी सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि आपके इम्यून पावर को मजबूत करेगा और आपको सर्दी खांसी जुकाम इन सभी चीज़ों से छुटकारा पहुँचाएगा। तो मैं काली मिर्च को पहले क्रश कर लूँगी। तो ये देखिए, मैंने काली मिर्च को क्रश कर लिया है ताकि इसका अर्क अच्छे से पानी में आ सके। इसके बाद मैं इसमें 1 टुकड़ा अदरक की डालूंगी। दोस्तों, अदरक को महाऔषधि कहा जाता है और इसमें ढेर सारे विटामिन और प्रोटीन मौजूद होते हैं जो कि आपको सर्दी खांसी जुकाम से राहत पहुंचाएगा। साथ ही अदरक की तासीर गर्म होती है तो ये आपके शरीर को गर्माहट भी प्रदान करेगा। तो मैं अदरक को क्रश कर लूँगी। आप अदरक को धोकर साफ कर लें क्योंकि इसमें ढेर सारा मीठी होता है। इसके बाद मैं इसमें 6 से 7 तुलसी का पत्ता डालूंगी। दोस्तों, तुलसी भी सर्दी खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। तुलसी की तासीर भी गर्म होती है तो ये आपके शरीर को गर्माहट प्रदान करेगा और सर्दी खांसी से होने वाले दर्द में भी राहत देगा। तो दोस्तों, मैं 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डालूंगी। मैंने साबुत हल्दी को घर पे पीस के इसका पाउडर बनाया है तो आप यही वाली हल्दी को पीस कर इसका पाउडर का ही यूज़ करिए। आप बाज़ार से मिलने वाले हल्दी पाउडर का यूज़ ना करें क्योंकि उसमें कलर ज़्यादा होता है तो वो आपको और भी इन्फेक्टेड कर सकता है आपके गले को। दोस्तों, हल्दी में ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं जो आपके शरीर को इन्फेक्शन से लड़ने में आपकी मदद करेगा और सर्दी खांसी जुकाम में आपको राहत पहुँचाएगा। तो मैं 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डालूंगी। फिर इस पानी को हमें तब तक उबालना है जब तक कि ये पानी आधा ना हो जाए। मेरा पानी उबल के आधा हो चुका है। मैं गैस को बंद कर देती हूँ। गैस को बंद करने के बाद काढ़े को आप ढक के छोड़ दें 5 मिनट के लिए ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए और इसका सारा अर्क पानी में अच्छे से मिल जाए। इसके बाद मैं इसमें 1 चम्मच शहद डालूंगी। दोस्तों, शहद को कभी भी गर्म काढ़े में ना डालें क्योंकि शहद में ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि आप गर्म काढ़े में डालेंगे तो वो नष्ट हो जाएगा और शहद भी आपके सर्दी खांसी जुकाम में आपको राहत पहुंचाएगा। तो मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगी और ये आपके काढ़े के टेस्ट को भी बढ़ा देगा। दोस्तों, इस काढ़े को आप एक दिन में 2 बार पीजिए, एक बार सुबह और एक बार रात को सोने से पहले। इस काढ़े को आप हल्का गर्म में ही पीजिए तभी आपको फ़ायदा करेगा। आप इस काढ़े को बच्चे को भी दे सकते हैं। बच्चे को आप 1 गिलास में 4 भाग में डिवाइड कर दीजिए।
एक बार सुबह, एक बार दोपहर को, एक बार शाम को और एक बार रात को। और इस काढ़े को जब भी आप बच्चे को दें उसे हल्का सा गर्म करके ही दें, तभी आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों इस काढ़े को आप एक दिन से ज़्यादा स्टोर करके ना रखें। अगर आपको कल पीना है तो कल आप फिर वापस दूसरा बना लें। तो दोस्तों इस काढ़े को आप ज़रूर बना के पीजिए। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। नमस्ते।